नागपुर में मंगलवार को झमाझम बारिश हुई। महज कुछ देर की बारिश से जनजीवन बुरी तरह प्रभावित हुआ। बारिश के साथ चली तेज हवाओं के चलते शहर के कई भागों में पेड़ धराशायी हो गए। बारिश के बाद सड़कों पर गिरे पेड़ों को हटाने के लिए पुलिस के साथ मनपा के फायर और उद्यान विभागों को काफी मशक्कत करनी पड़ी। मंगलवार को हुई बारिश की वजह से एक ओर जहां मौसम सुहाना हो गया और गर्मी भरी उमस से लोगों को राहत मिली, तो वहीं दूसरी ओर तेज हवा और बारिश की वजह से शहर के कई इलाकों में पेड़ और पेड़ों की टहनियां गिर गई। बारिश के खत्म होने के बाद मनपा को जगह जगह से पेड़ों के गिरने की सूचनाएं मिलने लगी। देर शाम तक मनपा के उद्यान विभाग को 25 से अधिक शिकायतें मिल चुकी थी। इन शिकायतों पर उद्यान विभाग ने फायर ब्रिगेड और पुलिस के साथ कार्रवाई करते हुए टूटे पेड़ों को हटाने का काम किया।